क्या मौसम सोलर पैनल्स की परफॉर्मेंस को प्रभावित करता है? हाँ, सोलर पैनल्स पे मौसम और क्लाइमेट का काफी असर पड़ता है। सनी डेज में सोलर पैनल्स मैक्सिमम एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन क्लाउडी और रेनी डेज में एनर्जी प्रोडक्शन कम हो सकती है। बाहर के टेम्परेचर का भी असर पड़ता है। एक्सट्रीम हीट में सोलर पैनल्स का एफिशिएंसी थोड़ा कम हो जाता है। ठंडी हवा में पैनल्स ज्यादा एफिशिएंटली काम करते हैं। बैटरी स्टोरेज और हाइब्रिड सिस्टम्स के साथ सोलर एनर्जी को एफिशिएंटली स्टोर करके बाद में यूज किया जा सकता है। ऐसे में मौसम से होने वाले इंपैक्ट को मैनेज किया जा सकता है। अगर आपको सोलर पैनल से रिलेटेड और भी टिप्स चाहिए तो चैनल को फॉलो जरूर करें।